ପିଲାମାନେ ଆଜି ଆମେ ସମାନ୍ତର ପ୍ରଗତିର ଦ୍ୱିତୀୟ ଭାଗର କିଛି ଲଙ୍ଗ କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ ବିଷୟରେ ଡିସ୍କସନ୍ କରିବା। ତ ଏହି ବିଷୟର ପ୍ରଥମ ଭାଗର ଲଙ୍ଗ କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ ଗୁଡ଼ିକ ଆମେ ପୂର୍ବରୁ ଡିସ୍କସନ୍ କରିସାରିଛୁ। ଯଦି ତୁମେମାନେ ଏପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ପ୍ରଥମ ଭାଗ ଭିଡ଼ିଓଟି ଦେଖିନାହ ତେବେ ଏହି ଭିଡ଼ିଓ ତଳେ ଥିବା ଡେସ୍କ୍ରିପ୍ସନ୍ ବକ୍ସରେ ଏହାର ଲିଙ୍କ ଦେଇଦେଇଛି, ତୁମେମାନେ ସେହି ଲିଙ୍କକୁ କ୍ଲିକ୍ କରି ଦେଖିପାରିବ। ତ ଭିଡ଼ିଓଟି ଆରମ୍ଭ କରିବା ପୂର୍ବରୁ ଲାଇକ୍ ଏବଂ ସେୟାର୍ କରିଦିଅ, ଆଉ ଯଦି ଚ୍ୟାନେଲକୁ ନୂଆ ଆସିଥାଅ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରିବାକୁ ଭୁଲିବ ନାହିଁ, ଓ ପାଖରେ ଥିବା ବେଲ୍ ଆଇକନ୍କୁ ପ୍ରେସ୍ କରି ନୋଟିଫିକେସନ୍କୁ ଅଲ୍ରେ ସେଟ୍ କରିଦେବୁ, ଯାହାଫଳରେ ଆମ ଭିଡ଼ିଓ ଅପଲୋଡ଼୍ ହେବା ମାତ୍ରେ ସର୍ବପ୍ରଥମେ ତୁମ ନିକଟରେ ପହଞ୍ଚି ଯାଇଥିବ। ତେବେ ଚାଲନ୍ତୁ ଆଉ ଡେରି ନକରି କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍ ଆନ୍ସର୍ ଡିସ୍କସନ୍ ଆରମ୍ଭ କରିବା। ଦେଖନ୍ତୁ ପିଲାମାନେ, ଆମର ଟପିକ୍ ଅଛି ସମାନ୍ତର ପ୍ରଗତି। ସମାନ୍ତର ପ୍ରଗତିର ଇଏ ହେଉଛି ଦ୍ୱିତୀୟ ଭାଗ। ତ ପ୍ରଥମ ଭାଗ ଆମେ ଆଗରୁ ଆଲୋଚନା କରିସାରିଛୁ। ତ ପ୍ରଥମ କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ ଅଛି, ଗୋଟିଏ ସମକୋଣୀ ତ୍ରିଭୁଜର ବାହୁଗୁଡ଼ିକର ଦୈର୍ଘ୍ୟ ଏକ ସମାନ୍ତର ଅନୁକ୍ରମରେ ଥିଲେ ପ୍ରମାଣ କର ଯେ ସେମାନଙ୍କର ଅନୁପାତ 3:4:5 ହେବ। ତ ଏହାର ଆମେ ଉତ୍ତର କରିବା। କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ ଅଛି, ଆମର ସମକୋଣୀ ତ୍ରିଭୁଜର ବାହୁଗୁଡ଼ିକର ଦୈର୍ଘ୍ୟ ଏକ ସମାନ୍ତର ଅନୁକ୍ରମରେ ରହିବେ। ତ ଏଇଠି ଆମେ ଗୋଟେ ସମକୋଣୀ ତ୍ରିଭୁଜ କରିବା, ଇଏ ଗୋଟେ ସମକୋଣୀ ତ୍ରିଭୁଜ। ତ ଏହାର ବାହୁଗୁଡ଼ିକ ସମାନ୍ତର ଅନୁକ୍ରମରେ ରହିବେ। ତ ଆମେ ଲେଖିପାରିବା, ଧରାଯାଉ ଏକ ସମକୋଣୀ ତ୍ରିଭୁଜର ବାହୁଗୁଡ଼ିକର ଦୈର୍ଘ୍ୟ ଗୋଟେକୁ ଆମେ ଏ ମାଇନସ୍ ଡି ନେବା, ଆଉ ଗୋଟେକୁ ଏ ନେବା, ଆଉ ଗୋଟେକୁ ଏ ପ୍ଲସ୍ ଡି। ତ ଧରାଯାଉ ଏକ ସମକୋଣୀ ତ୍ରିଭୁଜର ବାହୁଗୁଡ଼ିକର ଦୈର୍ଘ୍ୟ ହେଉଛି ଏ ମାଇନସ୍ ଡି, ଏ ଏବଂ ଏ ପ୍ଲସ୍ ଡି। ତ ଏଇଠି ଲକ୍ଷ୍ୟ କଲେ ଆମେ ଦେଖିପାରିବା ସବୁଠାରୁ ବୃହତ୍ତମ ବାହୁ ଏ ପ୍ଲସ୍ ଡି, ତେଣୁକରି ଏ ପ୍ଲସ୍ ଡି ହେଉଛି ସେହି ସମକୋଣୀ ତ୍ରିଭୁଜର କର୍ଣ୍ଣ ହୋଇଥିବ। ତ ଇଏ ହୋଇଯିବ ଏ ପ୍ଲସ୍ ଡି, ଆଉ ୟାକୁ ଆମେ ନେଇଯିବା ଏ ମାଇନସ୍ ଡି, ଏବଂ ଏଇ ବାହୁକୁ ନେଇଯିବା ଆମେ ଏ। ତ ଇଏ ହେଉଛି ସମକୋଣ ସଂଲଗ୍ନ ଦୁଇ ବାହୁର ଦୈର୍ଘ୍ୟ, ଗୋଟେ ଏ ମାଇନସ୍ ଡି, ଗୋଟେ ଏ। ତ ଆଉ ଯେଉଁଟା କର୍ଣ୍ଣ ସିଏ ହୋଇଯିବ ଏ ପ୍ଲସ୍ ଡି। ତ ସମକୋଣୀ ତ୍ରିଭୁଜରେ ଆମେ ଜାଣିଛୁ, ତ ଆମେ ଜାଣୁ ଏହାର କର୍ଣ୍ଣର ଦୈର୍ଘ୍ୟ ଏହାର ଲମ୍ବର ଦୈର୍ଘ୍ୟ ଆଉ ଭୂମିର ଦୈର୍ଘ୍ୟର ବର୍ଗ ସହିତ ସମାନ। ଏହାର ଲମ୍ବର ଦୈର୍ଘ୍ୟ ଆଉ ଭୂମିର ଦୈର୍ଘ୍ୟର ଲମ୍ବର ଯୋଗଫଳ ସହିତ ସମାନ, ଇଏ ହେଉଛି ଆମ ସମକୋଣୀ ତ୍ରିଭୁଜର ସୂତ୍ର ଯେଉଁ ରହିଛି ପିଥାଗୋରସ୍ ଉପପାଦ୍ୟ ଅନୁସାରେ। ତାହେଲେ ଆମେ ଲେଖିପାରିବା ଏ ପ୍ଲସ୍ ଡିର ହୋଲ୍ ସ୍କୋୟାର୍ ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ ଏ ମାଇନସ୍ ଡିର ହୋଲ୍ ସ୍କୋୟାର୍ ପ୍ଲସ୍ ଏର ହୋଲ୍ ସ୍କୋୟାର୍। ତ ଏହାକୁ ସମାଧାନ କଲେ ଆମେ ପାଇବା ଇଏ ହୋଇଯିବ ଏ ସ୍କୋୟାର୍ ପ୍ଲସ୍ ଡି ସ୍କୋୟାର୍ ପ୍ଲସ୍ ଟୁ ଏ ଡି, ଇଏ ହୋଇଯିବ ଏ ସ୍କୋୟାର୍ ପ୍ଲସ୍ ଡି ସ୍କୋୟାର୍ ମାଇନସ୍ ଟୁ ଏ ଡି ଯୁକ୍ତ ଏ ସ୍କୋୟାର୍। ତ ଉଭୟ ପଟରେ ସମାନ ଜିନିଷ କଟିଯିବ, ଇଏ ପ୍ଲସ୍ ଏ ସ୍କୋୟାର୍ ପ୍ଲସ୍ ଏ ସ୍କୋୟାର୍ କଟିଯିବ, ଇଏ ପ୍ଲସ୍ ଡି ସ୍କୋୟାର୍ ଇଏ ପ୍ଲସ୍ ଡି ସ୍କୋୟାର୍ କଟିଯିବ। ତ ଏଠି ରହିଲା ତାହେଲେ ଟୁ ଏ ଡି, ଏଇ ମାଇନସ୍ ଟୁ ଏ ଡିଟା ଏପଟକୁ ଆସିଲେ ପ୍ଲସ୍ ଟୁ ଏ ଡି ହୋଇଯିବ ସମାନ, ଏପଟେ ରହିଲା ଏ ସ୍କୋୟାର୍। ତ ଏପଟେ ରହିଲା ତାହେଲେ ଫୋର୍ ଏ ଡି, ଏପଟେ ରହିଲା ଏ ସ୍କୋୟାର୍। ତ ଏ ସ୍କୋୟାର୍ ମାନେ ଏଠି ଦୁଇଟା ଏ ଅଛି, ତାହେଲେ ଗୋଟିଏ ଏ ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ, ତାହେଲେ ଯଦି ଏଠି ଆମେ ଗୋଟିଏ ଏ ଦେବା ଆଉ ଗୋଟିଏ ଏପଟେ ଆସିକରି ଭାଗ ହେବ, ତ ଫୋର୍ ଏ ଡି ବିଭକ୍ତ ଏ ହୋଇଯିବ। ତ ତାହେଲେ ଏ ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ ଫୋର୍ ଏ ଡି ବିଭକ୍ତ ଏ, ତ ଏଇଠି ଏ ଏ କଟିଯିବ, ତାହେଲେ ଫୋର୍ ଡି ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ ଏ, ବା ଏର ମୂଲ୍ୟ ହେଉଛି ଫୋର୍ ଡି। ତ ଏର ମୂଲ୍ୟ ଆମେ ଫୋର୍ ଡି ପାଇଲୁ। ତାହେଲେ ଅନ୍ୟ ବାହୁଗୁଡ଼ିକ ଯଦି ଆମେ ପାଇବା, ଅନ୍ୟ ବାହୁଗୁଡ଼ିକର ଦୈର୍ଘ୍ୟ ଗୋଟେ ହେଉଛି ଏ ମାଇନସ୍ ଡି, ଏ ମାଇନସ୍ ଡି, ଏ ମାଇନସ୍ ଡି ଅର୍ଥାତ୍ ଏର ମୂଲ୍ୟ ହେଲା ଫୋର୍ ଡି, ତ ଫୋର୍ ଡି ମାଇନସ୍ ଡି, ତ ଥ୍ରୀ ଡି ଗୋଟେ ମିଳିଲା। ଆଉ ଗୋଟେ ବାହୁର ଦୈର୍ଘ୍ୟ ଅଛି ଏ ପ୍ଲସ୍ ଡି, ଏ ପ୍ଲସ୍ ଡି, ତ ଏ ପ୍ଲସ୍ ଡି ହେଉଛି ଏର ମୂଲ୍ୟ ହେଉଛି ଫୋର୍ ଡି ପ୍ଲସ୍ ଡି ସମାନ ଫାଇଭ୍ ଡି। ତ ଗୋଟେ ହେଲା ଥ୍ରୀ ଡି, ଆଉ କର୍ଣ୍ଣଟା ହେଉଛି ଫାଇଭ୍ ଡି, ଆଉ ବାକି ଯେଉଁ ବାହୁଟା ରହିଛି ଏ ସିଏ ହେଉଛି ଫୋର୍ ଡି। ତ ସମକୋଣୀ ତ୍ରିଭୁଜର ଆମେ ତିନିଟା ବାହୁର ଦୈର୍ଘ୍ୟ ପାଇଗଲୁ। ଏବେ ଆମେ ଦେଖିବା ସମକୋଣ ସଂଲଗ୍ନ
बाहुद्वयर दैर्घ्यर अनुपात समान समकोण को लागी करी जो दुईटा बाहु रही दैर्घ्यर अनुपात ए माइनस डी विभक्त ए तो ए माइनस डी विभक्त ए अर्थात ए माइनस डी रो मूल्य होउछि 3d आउ ए रो मूल्य होउछि 4d तो 3d बाय 4d डी डी कोटि गले समान 3 बाय 4 समान 3 अनुपात 4 तो समकोण संलग्न बाहुद्वयर दैर्घ्यर अनुपात होउछि 3 अनुपात 4 सही परी भूमि ओ कर्णर दैर्घ्यर अनुपात भूमि ओ कर्णर दैर्घ्यर अनुपात तो भूमि केते अछि ना भूमि अछि ए कर्ण अछि ए प्लस डी अर्थात ए रो मूल्य होउछि 4d आउ ए प्लस डी रो मूल्य होउछि 5d तो एठी भी डी डी कटि जइबो तो 4 बाय 5 अर्थात 4 अनुपात 5 अतएव अतएव समकोणी त्रिभुजर बाहुमानंकर दैर्घ्यर अनुपात तो पूर्वर आम पाइल 3:4 ये मिलता 4:5 अर्थात 3:4:5 प्रमाणित बा प्रूफ्ड एबे देखंतु आमर द्वितीय क्वेश्चन कौन अच्छे द्वितीय क्वेश्चन अच्छे 1/a, 1/b, 1/c एपी रे रहिले एवं ए प्लस बी प्लस सी नॉट इक्वल टू जीरो हेले प्रमाण करो जे बी प्लस सी बाय ए सी प्लस ए बाय बी ए प्लस बी बाय सी मध्य एपी रे रहिबे तो एनसर करिबा आमे तो आमको दत्त अछि कोन ना 1/a, 1/b एवं 1/c एपी रे अछंती तले तीनोटी एपी रे अछंती जदि आमे ए तीनोटी रे ए प्लस बी प्लस सी गुणन करबा प्रत्येक पद रे आमे ए प्लस बी प्लस सी गुणन करले एठी लिखि देबा प्रत्येक पद रे ए प्लस बी प्लस सी गुणन करले तबे कोन होबो ना इंप्लाई दैट ए प्लस बी प्लस सी बाय ए ए प्लस बी प्लस सी बाय बी ए प्लस बी प्लस सी बाय सी ए माने मध्य एपी रे रहिबे ताले इंप्लाई दैट याकु आमे ए भड़िया लिखि परबा आमे ए बाय ए युक्त बी प्लस सी बाय ए याकु भांगी दिया गला ए बाय ए लिखा गला बी प्लस सी बाय ए तो याकु मध्य हम से भड़िया भांगी को लिखिबा बी बाय बी युक्त ए प्लस सी बाय बी से भले याकु आमे जदि भांगी को लिखबा सी बाय सी युक्त ए प्लस बी बाय सी तो ए माने मध्य एपी रे रहिबे तो इंप्लाई दैट ताले ए बाय ए हे गला 1 1 प्लस बी प्लस सी बाय ए ये से भले आइजबो 1 प्लस ए प्लस सी बाय बी ये से भले आइजबो 1 प्लस ए प्लस बी बाय सी तो ये मध्य एपी रे रहिबो ताले प्रत्येक शब्द रु बा प्रत्येक पद रु आमे जदि 1 वियोग करि देबा तो 1 वियोग करले तले 1 प्लस बी प्लस सी विभक्त ए माइनस 1 करि देबा तो एठी मध्य 1 प्लस ए प्लस सी विभक्त बी माइनस 1 करि देबा तो एठी मध्य 1 प्लस ए प्लस बी विभक्त सी माइनस 1 तो ये मध्य एपी रे रहिबे तो एबे रहिला कोन ना ये प्लस 1 माइनस 1 कटि जइबो एठे मध्य प्लस 1 माइनस 1 कटि जइबो एठे मध्य प्लस 1 माइनस 1 कटि जइबो तो एठे रहिला बी प्लस सी विभक्त ए आउ ए प्लस सी टाकु आमे सी प्लस ए मध्य लिखि परबा सी प्लस ए विभक्त बी एवं ए प्लस बी विभक्त सी ये मध्य एपी रे रहिबे ये प्रमाणित देखंतु आमर नेक्स्ट क्वेश्चन अछि 3 नंबर अछि कोनोसी एपी रो टीपी इक्वल टू क्यू एवं टीक्यू इक्वल टू पी हेले प्रमाण करो जे टीएम समान पी प्लस क्यू माइनस एम त
तो ये अच्छे क्वेश्चन तो एनसर करवा आम दिखे आमको टीपी इक्वाल टू क्यू अर्थात पी तम पद हूँ क्यू तो आमको दिखाई टीपी सामान क्यू तो टीपी क्यू टीपी इक्वाल टू क्यू अर्थात याकु आम लिखिपर पी तम पद क्यू तो या लिखिपर आम ए प्लस पी माइनस वन इंटु डी इक्वाल टू क्यू तो ए प्लस पी माइनस वन इंटु डी इक्वाल टू क्यू या आम समीकरण वन लिखा से हीपरी आउ गोटे जिनस आमको टी क्यू इक्वाल टू पी अर्थात क्यू तम पद हूँ पी तो इम्प्लाय दैट आम लिखिपर ए प्लस क्यू माइनस वन इंटु डी इक्वाल टू पी या आम लिखिपर समीकरण टू एवं आम दुईट समीकरण पाइले गोटे समीकरण हूँ ए प्लस पी माइनस वन इंटु डी इक्वाल टू क्यू आउ गोटे समीकरण हूँ ए प्लस क्यू माइनस वन इंटु डी इक्वाल टू पी एवं आम समीकरण द्वय को वियोग कले समीकरण द्वय को जदि आम वियोग करवा तेब आम लिखिपर ए प्लस पी माइनस वन इंटु डी एठू आम वियोग करवा ए प्लस क्यू माइनस वन इंटु डी इक्वाल टू ताले क्यू माइनस पी ताले इम्प्लाइज आम लिखिपर ए प्लस या को जदि आम गुणी देवा पी डी माइनस डी माइनस से भाया ए प्लस या को आम गुणी देले क्यू डी माइनस डी समान क्यू माइनस पी इम्प्लाय दैट ए प्लस पी डी माइनस डी तो ये आम बंधनी खुलवा चिन्ह चेंज हो माइनस ए माइनस क्यू डी प्लस डी समान क्यू माइनस पी तो ये देखा आम प्लस ए माइनस ए ये कटिजे माइनस डी आउ प्लस डी ये भी कटिजे तो रहा ये पी डी माइनस क्यू डी इक्वाल टू क्यू माइनस पी तो ये दुईटा रू आम कमन नहीं पार डी कमन नहीं पार डी कमन ने पी माइनस क्यू होक्वाल टू क्यू माइनस पी तो इम्प्लाय दैट तो डी इंटु पी माइनस क्यू इक्वाल टू ये जो आम माइनस गुणी देवा ये ओल्टी जीव अर्थात पी माइनस क्यू हो तो माइनस पी माइनस क्यू तो ये डी रूल्य पाइज तो डी इक्वाल टू पी माइनस क्यू एपटे गुणन होपट को आसिक हरण हे तो ताले माइनस पी माइनस क्यू विभक्त पी माइनस क्यू तो या काटिदे आम माइनस वन पाइबा तो डी रूल्य मिलला माइनस वन एबे जो डी रूल्य पाइछु तो ये डी रूल्य को समीकरण वन रे प्रयोग टू रे प्रयोग करवा समीकरण टू रे प्रयोग कले समीकरण टू कौन थिला ना ए प्लस क्यू माइनस वन इंटु डी इक्वाल टू पी तो आम पकईवा ये समीकरण टू ए प्लस क्यू माइनस वन इंटु डी डी बदल आम लिखा माइनस वन इक्वाल टू पी तो इम्प्लाय दैट ए प्लस क्यू सहित ये गुणन हो माइनस वन तो ये हो माइनस क्यू हो प्लस वन इक्वाल टू पी तो इम्प्लाय दैट ए इक्वाल टू ए रूल्य ये पाइज आम एक्वाल टू तो क्यू आउ वन आम राइट साइड को पलि आसबे चिन्ह चेंज हो तो राइट साइड रे थिला पी माइनस क्यू एपट को आसिक प्लस क्यू एवं प्लस वन एपट को आसिक माइनस वन तो ताले ए रो मूल्य मध्य पाइगलु आम पी प्लस क्यू माइनस एम एवं डी रो मूल्य पूर्वर पाई आम माइनस वन एवं आम बाहर करवा टीएम जो क्वेश्चन ने अच्छी एल एच एस रे अच्छी आमर टीएम इक्वाल टू पी प्लस क्यू माइनस एम हो प्रमाण कर तो एल एच एस अच्छी आमर टीएम तो टीएम रो मूल्य ए प्लस एम माइनस वन इंटु डी इक्वाल टू ए बदल आम लिखिपर पी प्लस क्यू माइनस वन तो ए रूल्य मिली पी प्लस क्यू माइनस वन युक्त एम माइनस वन तो एम रहा माइनस वन इंटु डी डी रूल्य हो माइनस वन डी रूल्य आम पूर्वर पाइ डी रूल्य हो माइनस वन तो इक्वाल टू पी प्लस क्यू माइनस वन या जब आम गुणवा माइनस एम
प्लस वन तो ये ही गला माइनस वन आउ प्लस वन एठी कोटी जीवो तो रहिला पी प्लस क्यू माइनस एम तो ये ही गला आर एच एस ताले टीएम रो मूल्य पाइलु आमे पी प्लस क्यू माइनस एम अतएव एल एच एस इक्वाल टू आर एच एस प्रमाणित बा प्रूफ्ड ये थिला समांतर प्रगतिर तीनोटी इम्पोर्टेंट लॉन्ग क्वेश्चन आशा करुचे भिडियोटी भल लगि आमे एभली आग को प्रत्येक चैप्टर रो इम्पोर्टेंट लॉन्ग क्वेश्चन नहीं आसबू तेणु तुम्हें माने अधिक रु अधिक मात्रा रे भिडियोटी को सांग मानू को शेयर कर दियो आज पई एतिकी पुनी देखा हबो आमर नेक्स्ट भिडियो रे धन्यवाद।